दोस्तों, एक वेबसाइट के बारे में बताता हूँ, typingadda.org। यदि आप टाइपिंग की तैयारी कर रहे हैं तो ये वेबसाइट बहुत ही बढ़िया है। यदि आपको हिंदी इंग्लिश की टाइपिंग करनी है तो यहाँ से कर सकते हैं। जैसे मैं आपको एक करके दिखाता हूँ। मेरी स्पीड 51 की आई है और इसमें हम गलतियां भी देख सकते हैं। मैंने कोई गलती नहीं की, हालांकि बैक बटन यूज किया था। यहाँ से जिसने टाइपिंग की है उसका लीडर बोर्ड आता रहता है। इसमें और भी तरीके की टाइपिंग है, जैसे पेपर बेस्ड। कई डिपार्टमेंट में कागज को देख के करवाई जाती है टाइपिंग। जैसे मैं पैराग्राफ 1 डाउनलोड करता हूँ तो हम इसका प्रिंट लेंगे और उसके बाद टाइप करना शुरू करेंगे। स्टार्ट टाइपिंग क्लिक करके कितने मिनट की करनी है वो यहाँ से सिलेक्ट करके वो पैराग्राफ हम डाउन टाइप करेंगे तो यहाँ से भी स्पीड आ जाती है। इसी प्रकार जैसे मुझे हिंदी में करनी है तो हम हिंदी भाषा सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ हिंदी के पैराग्राफ आ जाएंगे। यहाँ से हम पैराग्राफ को डाउनलोड करेंगे, ये डाउनलोड हो गया। इसी को देख के हम टाइप करेंगे और प्रैक्टिस कर सकते हैं। इस वेबसाइट का सबसे अच्छा फीचर है लाइव टाइपिंग। थोड़ा नीचे आके यहाँ देखेंगे टाइप विद फ्रेंड्स। यहाँ पे हम अपने दोस्तों को एक रूम बना के इनवाइट कर सकते हैं और उनके साथ टाइपिंग कर सकते हैं। और दूसरा है स्ट्रेंजर्स के साथ। यहाँ 10 मिनट की टाइपिंग होती है। यहाँ कोई भी स्ट्रेंजर 60 सेकेंड की लॉबी चलती है। यहाँ पे जो भी ऑनलाइन होते हैं, अभी एक ही ऑनलाइन है ये कोई, लेकिन ये जब इस लॉबी में आएगा तभी, मतलब ये अगर टाइप करना चाहेगा तभी इस लॉबी में दिखाएगा। और हम इसके साथ बैटल भी कर सकते हैं। जो लोग ऑनलाइन होते हैं हम इसको बैटल रिक्वेस्ट भेज सकते हैं, मतलब कि आओ हम लोग साथ में टाइप चैलेंज करते हैं। तो मैं इसको 1 मिनट का टाइपिंग चैलेंज भेजता हूँ। पता नहीं एक्सेप्ट करेगा कि नहीं, कोई बात नहीं, वो एक्सेप्ट नहीं कर रहा है अभी। एक्सेप्ट करेगा तो वैसे यहाँ पे टाइपिंग स्टार्ट हो जाएगी, दोनों लोगों को सेम पैराग्राफ दिखाया जाएगा। ये टाइपिंग बैटल था। इसमें जो भी रिक्वेस्ट आती है यहाँ पे रिक्वेस्ट आती रहेंगी, जो भी यूजर आपके साथ टाइपिंग करना चाहेगा। अभी फिलहाल एक ही कोई बंदा ऑनलाइन है इस पे। और ये एक सीआरपीएफ का HCM वाला है। इसमें पेपर देख के होती है। इसमें बैक बटन लॉक रहता है। यहाँ क्लियर लिखा भी है बैक स्पेस डिलीट की डिसेबल्ड। और भी कई एग्जाम है। यूपी पुलिस की तैयारी करनी है तो जूनियर असिस्टेंट का भी है, यहाँ पे प्रैक्टिस कर सकते हैं। और ये नीचे साइड में इसमें ब्लॉग्स भी हैं देखने के लिए। कुछ आप अपने पढ़ाई वगैरह स्पीड कैसे इंक्रीज करनी है उसके बारे में थोड़ा बहुत जानकारी है। क्विज खेल सकते हैं यहाँ पे। हिंदी क्विज है, जैसे आंख फोड़ना मुहावरे का अर्थ है जलन पैदा करना। इस तरह से ये क्विज वगैरह खेल सकते हैं। फॉर्म है, इसमें कम्युनिटी फॉर्म अपनी कोई पोस्ट डाल सकते हैं, कुछ पूछ सकते हैं। लीडर बोर्ड है, यहाँ पे जो टॉप में जिसकी सबसे ज़्यादा होती है उसका ओवरऑल ग्लोबल लीडर बोर्ड बनता है। इसमें इस बंदे की 61 की ग्रॉस है और नेट स्पीड 60 है, तो ये पहले नंबर पे है। यहाँ पे इस पूरी रैंकिंग होगी जिसने टाइपिंग किया है, जिसकी जितनी स्पीड आई होगी उसी सीक्वेंस में। जैसे ये
मैंने अभी टाइप किया तो 54 की मेरी स्पीड थी, 53 की नेट स्पीड, तो मैं तीसरे नंबर पे आया हूँ। इसको क्रॉस नहीं कर पाया अभी तक, और ये कई लोगों ने टाइप किया है। अभी तक फिलहाल 17 लोग ही इस वेबसाइट पे आए हैं, क्योंकि ये नई वेबसाइट बनी है। तो आपको अगर अच्छी लगे तो इस पर एक बार प्रैक्टिस जरूर करके देखें। थैंक यू।